नंबर 1 अदा थाना को तदारख कर क्षतिपूरण कथा चिंता करेंगे सरकार कहले समवाय मंत्री। राज्यर लघुचाप जनित वर्षा लागी रही लगाण वर्षार बेहाल है स्थिति। वर्षा को नहीं चिंतार चाषी कूल धान बिल पड़ी धान क्योंठी मंडी खोलनी तो आउटी अव्यवस्था एभली स्थित में चाषी मुंडे पड़ी चढ़क मंडी भी धान ओदा होबार संभावना रही चाषी को खारी चिंता चाषी करप तो कौन कर चिंतार पड़ी एभली स्थित में नहीं प्रतिक्रिया रखिंट समवाय मंत्री प्रदीप पल सामंत। से कहते राज्यर लघुचाप जनित वर्षा होउछे बिल धान कचा होबार संभावना रही है मंडी धान ओदा होबार संभावना कम कारण मंडी पर्याप्त परिमाणर पाल दि जाइए। तेज चाषी ओदा होता धान को तदारख कर क्षतिपूरण कथा राज्य सरकार चिंता करेंगे बोली मंत्री कहते। धान सुखिला परे पुणी मंडी को आसिब खरा दे धान सुखाइबा परे पुणी ग्रहण करिब समवाय विभाग। मंडी फेब्रुआरी मास जाए खोला रही बोली मंत्री कहिथिबा बेले वर्षा छाड़ीगला परे जहा हेब बोली कहिसंते। नंबर 2 मागणा राशन से मिल 1000 टंका नगद नुआ वर्ष में बड़ उपहार देवे पीएम एणिक राशन कार्डधारी को 1000 टंका नगद राशि मिल। भारत सरकार को नुआ योजन जदि आवेदन करना तेज तुरंत आवेदन प्रक्रिया भाग नियंतु। वर्तमान भारत सरकार एक नुआ योजना आरंभ करने को चाहते एथिरे राशन से मासिक 1000 टंका प्रदान करा। तेज जो नागरिक मैंने राशन कार्डधारी से योजन आवेदन करेंगे। वर्तमान सारा देश में अनेक राशन कार्डर ई-केवाईसी प्रक्रिया पूर्ण होना एथिपाई भारत सरकार नुआ योजना अनुसार ई-केवाईसी प्रक्रिया पूर्ण करने को चाहते। यह योजना माध्यम ई-केवाईसी से आर्थिक रूप से दुर्बल थिबा परिवार मानक जीवन स्तर में सुधार आने आर्थिक सहायता प्रदान कर आर्थिक भाव में दुर्बल थिबा परिवार को मासिक 1000 टंका दि जाई आत्मनिर्भरशील करने को प्रयास करा। नुआ वर्ष जनवरी मास योजना लागू करा। एथिपाई जो लोक एपर्यंत ई-केवाईसी आवेदन प्रक्रिया भाग नहीं नाहंती से खूब शीघ्र आवेदन करंतु। जे माने अवधि मध्य ई-केवाईसी आवेदन न करंती से नुआ वर्ष राशन नेबारु वंचित हेबे। नंबर 3 सरकारी शिक्षकों को बड़ खबर प्राइवेट ट्यूशन कले कार्यानुष्ठान। सरकारी स्कूल शिक्षक शिक्षयित्री जारी होइछि कटकणा एणिकी प्राइवेट कोचिंग सेंटर में पाठ पढ़ाई पारिबे नहीं सरकारी शिक्षक एने कटकणा लागू हेबा पर शिक्षा विभाग कड़ा नजर रही नियम खिलाफ कले कड़ा कार्यानुष्ठान ग्रहण कराजिबो बोली कहिछि शिक्षा विभाग। अनेक समय स्कूल रे ड्यूटी सारी प्राइवेट कोचिंग सेंटर में पाठ पढ़ाई थांती शिक्षक शिक्षयित्री क्लास अधिक छात्र छात्री मध्य शिक्षक निज दायित्व ठीक भाव में तुलाई पारती नहीं तेणु प्राइवेट ट्यूशन सहारा नहीं था छात्र छात्री एने शिक्षा विभाग तरफ आदेश जारी होइछे। कौन प्राइवेट कोचिंग सेंटर शिक्षादान करने सरकारी शिक्षक शिक्षयित्री को कटकणा जारी होइछे। तबे से चाहिए घर सर्वाधिक 3 जन पिला ट्यूशन करेंगे किंतु एथिपाई सरकारी स्कूल प्रधान शिक्षक अनुमति आवश्यक हेबो। नंबर 4 जानुआरी में मिलिब सुभद्रा योजनार चतुर्थ पर्याय टंका। सुभद्रा योजनार चतुर्थ पर्याय टंका को नहीं चर्चा जोर धरी 3टी पर्यायर योग्य महिला अकाउंट में प्रथम किस्तिर टंका पहुंचवा पर चतुर्थ पर्याय को अपेक्षा कर रही अनेक हिताधिकारी किंतु चतुर्थ पर्याय टंका डिसेम्बर 25 देवाक थिबा बेले यहाकु स्थगित रखा जाइछे। तेबे एने वर्तमान चतुर्थ पर्याय को नहीं कहुचे टंका आसंता 2025 जनवरी मासरे सरकार पठाई पारते। यह पर्यायर प्राय 20 लाख अधिक हिताधिकारी को टंका प्रदान करा। जांच प्रक्रिया जारी रही पर्याय टंका विलंब दिज्व बोली सूचना देखते उपमुख्यमंत्री प्रभाती परिड़ा। यह जांच आसंता 30 सुधा शेष हो हिताधिकारी नुआ वर्ष में नुआ उपहार दे पारते। नंबर 5 आज कमिज छिपिछिपि वर्षा आंचलिक पाणीपाग निर्देशिका सूचना। लघुचाप प्रभाव में ओडिशा जारी रही छिपिछिपि वर्षा बंगोपसागर लघुचाप घनीभूत हो अवपातर रूप नहीं यार प्रभाव में राज्य में गतकाली छिपिछिपि वर्षा लागी रही एसह शीत जो ठंडा अनुभूत होउछे। लगाण वर्षा जो जनजीवन अस्तव्यस्त हो पड़े तबे वर्षा आज जाए लगी रही आंचलिक पाणीपाग विभाग सूचना जारी करे। एहारी मध्य आंचलिक पाणीपाग निर्देशिका पाणीपाग को एने सूचना जारी करछन्ते। सूचना मुताबक आज वर्षा कमिज वर्षा कमिबा सह पाग कोहला रहिबो दक्षिण उपकूल जिले में आज छिपिछिपि वर्षा जारी रहिबो। गंजाम गजपति कोरापुट रायगढ़ जिले में वर्षा जारी रहिबो। आसंता 48 घंटे घन कुहुड़ी हेबार संभावना रही दिन तापमात्रा कमिबा सहित राति तापमात्रा स्वाभाविक अधिक रही बोली आंचलिक पाणीपाग केन्द्र सूचना जारी करेছে। नंबर 6 जीरो नाइट जीरो टॉलरेंस मदपी उत्पाद कले पंथा हेबे। लुचि छपी मद पिकुथिबा बेपारी विरोध में शून्य सहनशील नीति ग्रहण करा। गाँव
सहर पुली पुली चोरा मत माफिया को खोजा अभियान आरंभ हो सबु छक कली कंती पुली पुली बेन मद दुकान पर चढ़ाऊ कर दोषी विरोध में कड़ा कार्यानुष्ठान ग्रहण करने सह दुकान को सिल कर ताला पकड़ व्यवस्था कर राज्य में मत मृत्यु पर नुआ वर्षर एपरी कठोर एक्शन ने परामर्श दिखाई केवल सेतिक नुहे एक्साइज पॉलिसी उल्लंघन करुवा मद दोकानी किंबा बार विरोध में कठोर कार्यानुष्ठान ग्रहण करने को निर्देश देते अबकारी मंत्री यह सहित जीरो नाइट सेलिब्रेशन बेले मद पी विशृंखलित होता एवं चोरा मत माफिया विरोध में कड़ा कार्यानुष्ठान निर्देश दिखाई। नंबर 7 नुआ वर्षर नुआ नियम आउ 3 मासरे थरे मिलिबनी राशन आउ 3 मासरे थरे नुहे प्रति मासरे हिताधिकारी को राशन मिलिबो एनी शनिवार जोगाण मंत्री कृष्णचंद्र पात्र सूचना दैछन्ते तबे नुआ वर्षर नुआ नियम लागू हेबो पूर्वरु एका संगरे 3 मासरे राशन डीलरक पाखरे महजूद रहउतला एहार अपव्यापार करा जाउतला एपरिकी हिताधिकारी असुविधार सम्मुखीन होउतले एनु सरकार प्रति मासरे राशन देबाकू निष्पत्ति नैथिबा मंत्री कहिसन्ते कहि रखुछु दीर्घ 3 थरी हिताधिकारी माने मासिकिया राशन पाइबाकू चाहि रहितले एबे मंत्री का सूचना पर योजनार प्रकृत उद्देश्य साधित हेब बोली कहुचे। नंबर 8 भद्रक में वन पार्क प्रतिष्ठा धन्यवाद जणाइले मुख्यमंत्री भद्रक में वन पार्क प्रतिष्ठा 4382 कोटी टंका विनियोग करने को इंडियन ऑयल अनुमोदन करने मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केन्द्र तैल प्राकृतिक गैस विभाग मंत्री हरदीप सिंह पुरी को धन्यवाद जणाइछन्ते यह छड़ा इंडियन ऑयल को भी धन्यवाद देइछन्ते मुख्यमंत्री एहाद्वारा ओडिशार अर्थनैतिक अभिवृद्धि घटिबा सह स्थानीय अंचल में नियुक्ति सृष्टि हेब बोली मुख्यमंत्री आशा प्रकाश करिछन्ते एने निजर सोशल मीडिया एक्स रे उल्लेख करिछन्ते मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी भद्रक जिला भंडारी पोखरी ब्लॉक अधीन धामनगर छकटार हेबाकु थिबा वन पार्क 4382 कोटी टंका विनियोग करने को इंडियन ऑयल अनुमोदन करिछे। नंबर 9 28 संबलपुर आसिबे साहा ओडिशा आसिबे स्वराष्ट्र मंत्री अमित शाह आसंता 28 से संबलपुर गस्त करिबे एने शनिवार संबलपुर विधायक जयनारायण मिश्र सूचना दैछन्ते साहा तांको गस्त काल रे मां समलेश्वरी दर्शन करिबे एहा परे 3-4 प्रकल्पर शुभ उद्घाटन करिबे बोली जयनारायण कहिछन्ते। नंबर 10 गोटे 10 कोटी निर्वाचन पर जेपीसी कमिटी 39 सदस्य ओडिशारू 4 सांसद गोटे 10 कोटी निर्वाचन पर एथर संसदर शीतकालीन अधिवेशन में आसाला शासक विरोधी दल भितर हंगामा मध्य यह बिल जुग्म संसदीय कमिटी पर जेपीसी को पठाई दि जाता तेज जुग्म संसदीय कमिटी को नहीं चित्र स्पष्ट हो जाए पूर्वतन आईन मंत्री प्रेम प्रकाश चौधरी ए कमिटर अध्यक्षता करेंगे प्रथम उभय लोकसभा राज्यसभा 31 जन सदस्यों को कमिटी रखा जाता एवं कमिटी को बढ़ाई 39 सदस्य विशिष्ट कर दिया ए कमिटी ओडिशार बीजेडी राज्यसभा सांसद मानस रंजन मंकरा स्थान पाइथिबा बेले बीजेपी बैजयंत पंडा भर्तृहरि महताब और संबित पात्र स्थान पाइछन्ते। नंबर 11 आसंता 23 मुख्यमंत्री अभियोग शुणाणी शिविर बंद आसंता 23 तारिख अर्थात सोमवार राज्यस्तरीय मुख्यमंत्री अभियोग शुणाणी बंद रहिबो एने साधारण प्रशासन साधारण अभियोग विभाग पक्षर सूचना दिया जाइछे सेदिन मुख्यमंत्री अन्य जरूरी काम थिबारु यह अभियोग शुणाणी शिविर बंद रहिबो परवर्ती अभियोग शुणाणी पे नुआ तारिख विभाग पक्षर घोषणा कराजिबा बोली जणा पड़िछे। नंबर 12 श्रीमंदिर विशृंखला 2 सेवकों को कारण दर्शा नोटिस श्रीमंदिर विशृंखला 2 जन सेवकों को कारण दर्शा नोटिस जारी कर मुख पखाड़ सेवक मदन मोहन खुंटिया और विश्वनाथ खुंटिया श्रीमंदिर आईन 21 धारा अनुसार उभयों विरोध में कहीं कार्यानुष्ठान ग्रहण कर संतोषजनक कैफत रखा 7 दिन समय दि जाए श्रीमंदिर कमांडर जरिए एक कैफत दाखल करा सहित धार्य समय भितर हस्तगत नहेले कार्यानुष्ठान ग्रहण कर स्पष्ट कर नोटिस कहुଯାଇଛି गत 16 तारिख दिन मुक्ति मंडप सामने अवकाश पदका बंटन को नहीं उभय सेवक परस्पर को गाड़ीगुलज करने सहित मारपिट कर रक्ताक्त करते। नंबर 13 पुराणा गाड़ी बिक्री पर लागिब 18% जीएसटी जदि आप निजर पुराणा कार को बिक्री कर से टंकार नुआ कार किणा चिंता करुछंती तेबे आपण चिंतार खबर आसी कारण सरकार पुराणा गाड़ी बिक्री पर जीएसटी हार 18% को वृद्धि करछन्ते। शनिवार राजस्थान जैसलमेर केन्द्र अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण अध्यक्षतार अनुष्ठित 55तम जीएसटी परिषद बैठक में निष्पत्ति सरल भाषा कहवाक गले एवं प्री ओन्ड कार किणा पूर्वापेक्षा अधिक टंका खर्च करने पड़ो कारण एवं सब कार उपर लागू जीएसटी हार 12% रु 18% को वृद्धि कराଯାଇଛି केवल पेट्रोल और डीजेल कार नुहे यह नियमर प्रभाव सीएनजी और इलेक्ट्रिक जान उपर देखा मिलिबो अर्थात जदि आप पुराणा इभि किणती तेज आपको 18% हार में जीएसटी देवाक पड़ो। नंबर 14 गाँव में पहुंचला ओडिया शहीद जवान का मृतदेह ओडिया शहीद जवान ईश्वर मरशरीर शनिवार निज जन्ममाटी में पहुंचे मरशरीर गाँव में पहुंचा पर शहीद जवान अमर रहे नारे गाँ प्रकंपित होता ग्रामवासी शहीद ईश्वर को अश्लील श्रद्धांजलि ज्ञापन करते सूचनायोग्य राजस्थान में टैंक फायरिंग अभ्यास फल कोरापुट जिला पैपारीगुड़ा थाना अधीन बड़ाकुड़ा ग्रामर ईश्वर तलिया शहीद हो जाते।
नंबर 15 महंगा है पॉपकॉर्न बढ़िला जीएसटी थिएटर किंबा मल्टीप्लेक्स को फिल्म देखा गले मन पड़े पॉपकॉर्न कथा सिंगल स्क्रीन थिएटर तुलन में मल्टीप्लेक्स रे पॉपकॉर्न बेस महंगा थाए किंतु एबे पॉपकॉर्न द्वारा आहुरी बढ़िपार संभावना रही कारण पॉपकॉर्न उपर जीएसटी हार वृद्धि पाई शनिवार राजस्थान जैसलमेर केन्द्र अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण अध्यक्षतार अनुष्ठित जीएसटी परिषद बैठक में एने निष्पत्ति नि नंबर 16 तीन दिन पर राज्य में बढ़ शीत 2 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत कमिब तापमात्रा आज कमिब वर्षा वर्षा कमिबा परे आक्तामाक्ता करिब घन कुहुड़ी 23 तारिख पर्यंत सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा केन्दुझर कलाहांडी कंधमाल कोरापुट जिले में घन कुहुड़ी नहीं येलो अलर्ट जारी करसबु जिले में 50 मीटर कम दृश्यमान दूरता रश्चिमा छड़ा प्रभाव में नुआवर्ष पर्यंत मेघुआ पाग रहा सह 3 दिन पर राज्य में शीत बढ़ 2 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत दिन और रातिर तापमात्रा कमिब बोली आकलन कराଯାଇଛି वर्षा पाग बर्तमान राज्यर दिन तापमात्रा 4 ରୁ 5 डिग्री पर्यंत कमिছে सेपटे बंगोपसागर सृष्टि होता अवपात प्रभाव में गत 2 दिन हेब राज्य में अस्तव्यस्त कर लगाण वर्षा नंबर 17 विपदर विराट कोहली रेस्टोरेंट यही कारण नोटिस पठैला प्रशासन टीम इंडिया पूर्वतन अधिनायक और स्टार बैटर विराट कोहली ऑस्ट्रेलिया अच्छा टीम इंडिया सह बॉर्डर गाभास्कर ट्रफी में व्यस्त अच्छा वर्तमान सुधा सीरीज में कोहली प्रदर्शन निराशजनक रही ब्याट्रु रन बाहर ना अंपटे विमान बंदर में ऑस्ट्रेलिया जड़े महिला सांबादिक सहित कथा कटाकटी चर्चा रही यार भितर विराट कोहली रेस्तोरां विवाद को आसी बेंगालुरु विराट रेस्तोरां 18 कम्युनी को नहीं नियम उल्लंघन मामलार नगर निगम पक्षर नोटिस पठाई सूचना अनुसार बेंगालुरु बृहत महानगर पालिका बीपीएमपी कोहली रेस्तोरां को अग्नि निरापत्ता सर्टिफिकेट नथिबा कारणरू नोटिस पठाई कोहली और पार्टनर जॉइंट भेंचर चलती रेस्तोरां बेंगालुरु एम चिन्नास्वामी स्टाडियम निकट रही निजे कोहली अनेक समय निज साथी खेलाड़ी को रेस्तोरां को नहीं जाइथिबार नजर रही नंबर 18 गहम चाउल गोदाम गच्छित अच्छे आवश्यक पड़े पचारे बिक्री हेब कहले प्रतिपल सामंत एफसीआई को मुख्य शासन सचिव चिठी प्रसंग में प्रतिक्रिया रखिंट समवाय मंत्री प्रतिपल सामंत 30,000 क्विंटाल गहम ओडिशा गोदाम गच्छित अच्छे ए परिस्थिति में धान और गहम स्टोरेज समस्या देखा पारे एने प्रतिक्रिया रखिंट समवाय मंत्री से कहते मिलर मैंने निज स्टोर धान और गहम गच्छित रखिए राज्य सरकार निर्देश देते जो चाउल अच्छे बिक्री कर गहम चाउल गोदाम अच्छे आवश्यक पड़े पचारे बिक्री चाउल बिक्री हेब और गहम लोक दिज्व मंत्री कहते नंबर 19 समुद्र उपर शासन करिबा भारत भारतीय नौसेना हेब एआईपी टेक्नोलोजी व्यवहार समुद्र उपर शासन करिबा भारत भारतीय सबमेरिन हेब एआईपी टेक्नोलोजी व्यवहार प्रतिरक्षा क्षेत्र को आहरी सशक्त करिबा उन्नत ज्ञानकौशल निर्मित प्रोजेक्ट 7 पाई यह प्रकल्पर उद्देश्य होछि या बुढ़ाजाहाज क्षमता को वृद्धि करिबो साइंस डायरेक्ट वेबसाइट अनुसार जदि बुढ़ाजाहाज एआईपी टेक्नोलोजी व्यवहार कराए तेज यह निरापद तथा मारात्मक अस्त्र परिणत कर सबुठारु बड़ कथा यह हाइड्रोजन और अम्लजान मिश्रण कर शक्ति सृष्टि करिबो पारंपरिक बुढ़ाजाहाज डीजेल इलेक्ट्रिक इंजिन व्यवहार करते जो एनर्जी उत्पन्न वायुमंडलीय अम्लजान नेबा आवश्यक करते एपरी परिस्थिति में प्रतिदिन गभीर जलराशि भूपृष्ठ को आसवाक पड़े किंतु एआईपी टेक्नोलोजी व्यवहार हेले बुढ़ाजाहाज को भूपृष्ठ को आसवाक पड़ो ना केवल सप्ताह थे भूपृष्ठ को आसो यह व्यतीत एआईपी टेक्नोलोजी सहित सज्जित बुढ़ाजाहाज गुड़िक कौन शब्द नक चुपचाप कार्य करते नंबर 20 प्रताप षडंगी फुलिला मुह मुकेश मुंड फुलाऊे हेल्थ अपडेट देला हॉस्पिटल संसद परिसर में होता थकाकांड को नहीं थमुनी राजनीति यह घटन 2 जन बीजेपी सांसद आहत होती तेज 2 दिन पर अवस्था किभली रही सनी सांसद हेल्थ अपडेट जारी कर राममोहन लोहिया हॉस्पिटल बीजेपी सांसद प्रताप चंद्र षडंगी और मुकेश राजपूत स्वास्थ्य एवं सुधुरुनी प्रताप षडंगी गालहाड़ फुलिबा सहित नील पड़ जाए सेपरी मुकेश राजपूत मुंड एवं फुलाऊे से स्थिर नहांती प्रताप षडंगी एक्सरे बाहर कर रिपोर्ट आसवा पर हाड़ भांगी कि नहीं स्पष्ट हो गाल में रक्त जमाटा बांधि हॉस्पिटल पक्षर कहुई सेपरी घटनार 2 दिन पर सांसद मुकेश राजपूत मुंड फुलाऊे से अस्वस्तिकर अनुभव करुँचे डाक्तरी टीम उभय स्वास्थ्य अवस्था पर नजर रखिंट प्रकृत में धक्का पर मुकेश ब्लड प्रेसर बढ़ी जाता मात्र एवं स्थिर थी डाक्तर कहते नंबर 21 पुणी जेल जिबे केजरीवाल मामला रुजु ईडी को मिला ग्रीन सिग्नाल आ मात्र 3 घंटा पर पड़ो दिल्ली विधानसभा निर्वाचन भोट तेज निर्वाचन पूर्व आम आदमी पार्टी को लगी जोरदार झटका कारण आप सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल पुणी थे जापारती जेल मद दुर्नीति मामलें दिल्लीर पूर्वतन मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल विरोध में मामला रुजु करने को ईडी को मिली ग्रीन सिग्नाल एक्साइज पॉलिसी मामलें आम आदमी पार्टी मुख्य अरविंद केजरीवाल विरोध में मामला रुजु करने को लेफ्टिनेंट गवर्नर भिके सक्सेना ईडी को मंजूरी देते ईडी अभियोग रही केजरीवाल 100 कोटी टंका लांच नहीं घरोई अनुष्ठान को लाभ जगाई अन्य पक्षरे आम आदमी पार्टी अभियोग को खंडन कर 2 वर्षर तदंतर गोटे भी टंका उद्धार कराई नहीं।
नंबर 22 रूस रे 9 एकारफली आक्रमण 3टी बिल्डिंग रे माड़ किलर ड्रोन रूस रे 9 एकारफली होइछि घातक हमला रूस राजधानी ठारू 720 किलोमीटर दूर काचान सहर रे बड़ ड्रोन आक्रमण होइछि यूक्रेन तरफ ड्रोन आक्रमण करा जाइछे काचान सहर 3टी उच्च अट्टालिका को यूक्रेन टार्गेट करिछे एथरे 6 जनक मृत्यु होइछे सेपुरी अनेक लोक हाथ होइथिपा कोहा जाउछे आगको मृत्यु संख्या बढ़िपा आशंका रहिछे यूक्रेन रो किलर ड्रोन माड़रे बिल्डिंग गुडी को थरी उठिछे बिल्डिंग गुडी को नष्ट होइ जाइछे एवं एठारे भयंकर नियमत लगे पूरा आक्रमण घटनार फोटो और भिडियो सोशल मीडिया भाइराल होइछे बिल्डिंग लोक उद्धार प्रयास जारी रही ड्रोन आक्रमण नहीं मस्को मीडिया सूचना देइछे जातीय गणमाध्यम प्रकाश पाइथिबा भिडियो आधार में 8टी ड्रोन माड़ करिछे यूक्रेन काचान रे 8टी ड्रोन माड़ होइछे नंबर 23 कुवेत रे हलामती कार्यक्रम मध्य प्रवासी भारतीय समावेश को कहले मिनी हिंदुस्तान कुवेत रे हलामती कार्यक्रम को संबोधित करिसेंती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुवेत रे हला अर्थ होछि स्वागत प्रधानमंत्री को स्वागत करने उद्देश्य प्रवासी भारतीय पक्षर एक कार्यक्रम आयोजन करा शेख सादल अब्दुल्ला इंडोर स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स आयोजित कार्यक्रम एकत्रित भारतीय समुदाय को संबोधन कर प्रधानमंत्री मोदी कहते आपण मैंने भारतर विभिन्न राज्यों आसिछन्ते हेले एठारे आपण मानक एकाठी देखि एक मिनी हिंदुस्तान मो आकर थिला भली मते अनुभव होउछे ए कार्यक्रम रे भारत और कुवेत मध्य थिबा गभीर संपर्क इतिहास को वर्णना करी मोदी कहते जे 19 शताब्दी मध्य दुई देश मध्य व्यावसायिक संपर्क रहितला प्रधानमंत्री कहते गुजरात रे हमर वयस्क व्यक्ति माने एबेपि कहती किपरि कुवेत लोक माने गुजराती भाषा शिखुथले एथिरे बही लिखुथले एवं सेमानकर विश्व प्रसिद्ध मुक्ताम पचारे बिक्री करुथले आमे सेमानकठारु आमदानी करी घोड़ा और अन्य सामग्री मध्य नैछु भारत और कुवेत मध्य संपर्क बहु पुरातन बोली प्रधानमंत्री मोदी कहिसंते नंबर 24 जेल चिपे उथापा जारी हला गिरफ वारंट ओडोरा टीम इंडिया पूर्वतन क्रिकेटर रबिन उथापा तांका विरोध रे जारी हला गिरफ वारंट प्रोविडेंट फंड रे हेरफेर करथिपा नै बैट्समैन विरोध रे अभियोग रहिছে प्रकृतर उथापांक सेंचुरीज लाइफस्टाइल ब्रांड प्राइवेट लिमिटेड नामक एक कंपनी रहिছে ए कंपनी कर्मचारी वेतन कटाଯାଇଥିବା ଟଙ୍କାକୁ ସେମାନଙ୍କ ପିଏଫ୍ ଆକାଉଣ୍ଟରେ ଜମା କରି ନାହିଁ ଯେଉଁ କାରଣରୁ ପ୍ରାୟ 24 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ଠକି ହୋଇଥିବା ଅଭିଯୋଗ ରହିଛି ଏ ଟଙ୍କା ପରିଶୋଧ କରିବାକୁ ଡିସେମ୍ବର 27 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଉଥାପାଙ୍କୁ ସମୟ ଦିଆଯାଇଛି ନଚେତ୍ ତାଙ୍କୁ ଗିରଫଦାରୀର ସମ୍ମୁଖୀନ ହେବାକୁ ପଡ଼ିପାରେ ନମ୍ବର 25 ନିୟମରେ ହେଲା ବଡ଼ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଭିଡିଓ ରେକର୍ଡିଂ ଦେଖାଇବେନି ନିର୍ବାଚନ କମିଶନ ନିର୍ବାଚନ ପରିଚାଳନା ନିୟମରେ ଗୋଟିଏ ବଡ଼ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ସିସିଟିଭି ଫୁଟେଜର ଭିଡିଓ ରେକର୍ଡିଂ ଭଳି କେତେକ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟର ସର୍ବସାଧାରଣ ତନଖି ଉପରେ ଲାଗିଛି ରୋକ ପୂର୍ବରୁ ନିର୍ବାଚନ ପ୍ରକ୍ରିୟାକୁ ନେଇ ଆପତ୍ତି ଆସିଥିଲେ भिडियो रेकर्डिंग जांच कर प्रावधान रही किंतु से सरकार निर्वाचन कमिशन को सुपारिश आधार में संशोधन करते सरकार एपरी पदक्षेप को कांग्रेस पक्षर तीव्र समालोचना कर कांग्रेस नेता जयराम रमेश कहते निर्वाचन प्रक्रियार विश्वसनीयता ह्रास पाउथिबा नै दल जो आशंका करुला ताबे सत्य प्रमाणित होइसे नंबर 26 तासी नामकाल किए जहाँ निधन में शोक व्यक्त कला भारतीय सेना कारगिल युद्धर प्रच्छदपटर नायक नाहांती 1969 कारगिल सेक्टर पाकिस्तान अनुप्रवेश विषय भारतीय सैनिक मान सूचना देथिबा मेषपालक तासी नामकाल मृत्यु घटी 58 वर्ष बयस होता चलित वर्ष प्रारंभ में नामकाल झील तथा शिक्षयित्री सिंह डोलकर 25तम कारगिल विजय दिवस में जोग देते लेह स्थित फायरंट फ्यूरी कर्पस सोशल मीडिया साइट एक्सरे लिखिछि जे तासी नामकाल हठात देहांत होगा नहीं अग्निशम और प्यूरी कर्फ श्रद्धांजलि अर्पण करे सेभली सेना कही जड़े देशप्रेमी देहांत होइछे लद्दाखर साहसी व्यक्ति आपण आत्मा को शांति मिलू श्रद्धांजलि बार्तार 1969 ऑपरेशन विजय समय देशपाई अमूल्य अवदान उपर आलोकपात करा स्वर्ण अक्षर लिखाजिबे नंबर 27 दलित शिक्षार्थी केजरीवाल आंबेडकर प्रति संविधान प्रणेता डॉक्टर बी.आर. आंबेडकर नारे दलित शिक्षार्थी स्कॉलरशिप वृत्ति घोषणा करछन्ती आप जातीय आवाहक अरविंद केजरीवाल वर्तमान देश में स्वराष्ट्र मंत्री अमित शाह राज्यसभा आंबेडकर प्रसंग में देथिबा बयान को नहीं विवाद लागी रही आगक दिल्ली विधानसभा निर्वाचन अनुष्ठित हो विवाद और निर्वाचन को दृष्टि रखी केजरीवाल कल आंबेडकर छात्रवृत्ति लागू करेंगे संविधान प्रतिष्ठाता आंबेडकर प्रति अमित शाह असम्मान करने शब्द प्रयोग कर जवाब में केजरीवाल एपरी एक वृत्ति योजना लागू करते नंबर 28 आसंता 18 हीराकुद जलभंडार पक्षी गणना आसंता जनवरी मास 18 तारिख में हीराकुद जलभंडार पक्षी गणना दिनक गणना कार्य हो जलभंडार 500 वर्ग किलोमीटर में पक्षी गणना हो एने हीराकुद वन्यप्राणी डिविजन डीफओ अंशु प्रज्ञा दास सूचना देते नंबर 29 लोन मंजूर करने को लांच नहीं धरा पड़े जिला शिल्प केन्द्र जेनेल मैनेजर सुवर्णपुर जिला शिल्प केन्द्र महाप्रबंधक अर्थात जेनेल मैनेजर विपिन कुमार देहुरी को कल बांधि भिजिलांस लोन मंजूर करने जड़े व्यक्ति 5,000 टंका लांच नहीं से कल धरा पड़ी भिजिलांस सेल तरभांचल सुनील मिश्र प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम पीएमईजीपी लोन पर आवेदन करते तेज लोन मंजूर करने शिल्प जिला केन्द्र महाप्रबंधक विपिन कुमार देहुरी 5,000 टंका लांच मागिते श्री देहुरी लांच मागुवा
ନେଇ ସୁନୀଲ ମିଶ୍ର ଭିଜିଲାନ୍ସରେ ଅଭିଯୋଗ କରିଥିଲେ। ଭିଜିଲାନ୍ସର ଯୋଜନା ପ୍ରକାର କାଲି ସୁନୀଲ ମିଶ୍ର ଜିଲ୍ଲା ଶିଳ୍ପ କେନ୍ଦ୍ରର ମହାପ୍ରବର୍ତ୍ତକ ଶ୍ରୀ ଦେହୁରୀଙ୍କୁ 5,000 ଟଙ୍କା ଲାଞ୍ଚ ଦେଇଥିଲେ। ଶ୍ରୀ ଦେହୁରୀ ଲାଞ୍ଚ ନେଉଥିବା ବେଳେ ତାଙ୍କୁ ଭିଜିଲାନ୍ସ ଅଧିକାରୀମାନେ ଧରିଥିଲେ। ତାଙ୍କଠାରୁ ସମସ୍ତ ଲାଞ୍ଚ ଅର୍ଥ ଜବତ କରାଯାଇଛି। ନମ୍ବର 30 10 ଛକା 50 ବଲ୍ରେ ଶତକ ମାରିଲେ ଶ୍ରେୟସ ଆୟର। ମୁମ୍ବାଇ ଅଧିନାୟକ ଶ୍ରେୟସ ଆୟର ବିଜୟ ହଜାର ଟ୍ରଫିରେ ନିଜର ଚଲୁଆ ଦେଖାଇଛନ୍ତି। ଶନିବାର କର୍ଣ୍ଣାଟକ ବିପକ୍ଷ ମ୍ୟାଚ୍ର ଆୟରଙ୍କ ବିସ୍ଫୋରଣ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ନିକଟରେ ରେକର୍ଡ 26.75 କୋଟି ଟଙ୍କାରେ ପଞ୍ଜାବ କିଙ୍ଗ୍ସ ପକ୍ଷରୁ କିଣାଯାଇଥିବା ଆୟର କାଲି ବିଜୟ ହଜାର ଟ୍ରଫିରେ 55 ବଲ୍ରେ ଅପରାଜିତ ସେ 14 ରନ୍ରେ ଇନିଂସ ଖେଳିଛନ୍ତି। ଇନିଂସରେ ତାଙ୍କ ବ୍ୟାଟ୍ରୁ 4ଟି ଚୌକା ଓ 10ଟି ପିସଳ ଛକା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ଆୟରଙ୍କ ବିସ୍ଫୋରକ ଇନିଂସ ଯୋଗୁଁ ମୁମ୍ବାଇ ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ 50 ଓଭରରେ 4ଟି ୱିକେଟ୍ ହରାଇ ବିଶାଳ 382 ରନ୍ କରିছে। 30 ସ୍ପୋର୍ଟସ ଆୟର ଚଳିତ ଘରୋଇ ସିଜନରେ ନିୟମିତ ଭଲ ପ୍ରଦର୍ଶନ କରି ଆସୁଛନ୍ତି। ତାଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ମୁମ୍ବାଇ ନିକଟରେ ସୟଦ ମୁସ୍ତାକ ଅଲି ଟ୍ରଫି ମଧ୍ୟ ଜିତିଥିଲା।